टेढ़ा दिख रहा है। हाँ थोड़ा सा इतना गाड़ी है ना, आधा से आधा खाने के लिए। बारिश हो रहा चल अपन एकदम ठीक है ना रे, चले इसके लिए ठंडा लगता है। अभी खाली हुआ था एकदम, माने एकदम क्लियर दिख रहा था वापस। मैं तेरे को बोला था ना एक रेस्टोरेंट है जिधर अंदर दरवाजा खोलेगा तो